जय हिंद दोस्तों। एक लेटेस्ट न्यूज़ ये आ रही है कि पोखरण फील्ड फायरिंग रेंज जैसलमेर में इंडियन आर्मी की जो एक्सरसाइज चल रही थी उसमें 3 मिसाइल मिस फायर हो गई है। लेकिन अच्छी बात यह है कि उनको ऑन फ्लाइट ही डेटोनेट कर दिया गया है। तो जो पिक्चर पब्लिक में आ रही है उससे यही लग रहा है ये आपकी 2K12 सरफेस टू सरफेस रशियन मेड एयर मिसाइल डिफेंस सिस्टम है। तो ये एक ओल्ड सोवियत एरा की मिसाइल सिस्टम है जो अभी भी इंडियन आर्मी अब यूज़ कर रही है। हालांकि इसको DRDO टाइम टू टाइम अपडेट करता रहता है। तो लेटेस्ट न्यूज़ के लिए देखते रहिए डिफेंस अपडेट। थैंक यू सो मच।